Greetings to all parents and students. Welcome to Aisha's Young IAS. In the net, if you check our website, which is youngis.com, okay, when you search for it, you get the main page. And in this main page, we have many sections. And as a new section, we have introduced daily quizzes. When you see on the top part, यहाँ पे जो ऑप्शन है डेली क्विजेस, यू क्लिक ऑन दैट. ये हमने नया स्टार्ट किया है फॉर स्टूडेंट्स. ओके, सो इन फ्रॉम द बेसिक लेवल, इफ यू सी एनी स्कॉलरशिप एग्जाम और एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दैट यू गो, द बेसिक सब्जेक्ट्स दैट आर वाइडली फोकस्ड ऑन आर मैथ्स, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, देन वी हैव लॉजिकल रीजनिंग, English and specifically English grammar and GK. So these, the general knowledge, it's an important aspect in every exam, correct? So for all scholarship exams, competitive exams, if you see, ये जो चार subject है, ये base है, ये foundation है, okay? So from the small age, from your school time, if you're like familiar with these sections, with questions that are involved in these sections, you will be able to prepare better for the exams, correct? When you appear for scholarship exams. Not only that, many other competitive exams in college levels, okay? For many exams related to your career, these subjects form the base, the foundation. तो हमने ये इंट्रोड्यूस किया है सो दैट यू गेट बेटर. ये बेस आप जान के, इसमें ज्यादा प्रैक्टिस करके, यू कैन प्रिपेयर बेटर फॉर योर फ्यूचर. ओके, सो इसमें हमारे पास है फोर सेक्शंस. वी हैव यंग आईएएस किड्स, यंग आईएएस जूनियर, यंग आईएएस इंटरमीडिएट एंड यंग आईएएस सीनियर. लेट मी टेल यू द कैटेगरीज. किड्स के सेक्शन में आता है क्लास 1 एंड 2. इन द क्लास, इन द सेक्शन ऑफ जूनियर वी हैव 3, 4 एंड 5, दैट इज द स्टूडेंट्स ऑफ 3rd, 4th एंड 5th. यंग आईएएस इंटरमीडिएट में है 6th, 7th, 8th के बच्चे, और सीनियर में आएगा 9th एंड 10th. ओके, सो यू कैन चूज योर कैटेगरी अकॉर्डिंग टू योर स्टैंडर्ड. कैटेगरी में, वंस यू चूज योर कैटेगरी, अंदर क्या है, we upload a daily quiz. Okay, now daily quiz is like you'll have a set of questions, there'll be 10 questions in a quiz for that particular day, and every day you'll get a set of 10 questions. Okay, questions will be based on these four subjects: maths, logical reasoning, English grammar and general knowledge. They will be very basic and interesting questions on these topics. Okay, it'll cover all these topics. There will be a variety of questions, बहुत ज्यादा variety का questions रहेगा. उसमें आप logic apply करके, basic knowledge आप apply करके answer कर सकते हैं. Okay, so we will have questions in that section. We upload a set of questions every day so that you get a good practice. And for that, आपको क्या करना है, Young IAS के website में आने के बाद आप आएंगे daily quizzes. Okay, in this page, you will go to today's daily quiz. You see this? Press on read more. Okay, when you like click that, you will get a page where you have to enter your mobile number. So I'll be registering my mobile number. Then when you proceed, you have this page where you start with your quiz. I have selected Young IAS senior level. Okay, this is quiz 2, the quiz for the second day. And एक बार आप instructions पढ़ सकते हैं, do not refresh the page during test. So test एक ही बार attend होता है, तो you should not refresh it. There are 10 questions, 1 mark for each questions. Negative markings are not applied. The time limit is 15 minutes and the number of attempts is 1. So you can attempt the test only once. Test आप एक ही बार दे सकते हैं, लेकिन test देने के बाद you can review it any time after giving the test. And when we start,
we get a set of questions, okay? So there are 10 questions, you can answer them one by one. As soon as you answer the questions, you're gonna get the result. आपको तुरंत ही result मिल जाएगा, उसमें लिखा रहेगा कितना right है, कितना wrong, and according to that, you can make the judgment, okay? Now this was for the quiz. I'll just finish this now. Okay. Yes. So as you see, result तुरंत आ जाएगा and आपको कितने आंसर सही है गलत है यू कैन सी ऑल यू कैन हैव अ गुड आइडिया ऑफ द लेवल दैट यू रीच एंड व्हेन यू कीप प्रैक्टिसिंग मोर एंड मोर लाइक डेली क्विज है सो यू ट्राई इट एवरी डे यू कैन सी अ गुड प्रोग्रेस दैट विल हैपन एज यू कीप प्रैक्टिसिंग द टेस्ट मोर एंड मोर ये था डेली क्विज के लिए सो फॉर अ पर्टिकुलर डे यू गो ऑन द वेबसाइट यू गो फॉर डेली क्विज यू रजिस्टर योरसेल्फ ओके सो ईच टाइम यू हैव टू डू इट यू जस्ट हैव टू रजिस्टर योरसेल्फ एंड गो फॉर दैट डे और सारा टेस्ट आपको एक साथ चाहिए फॉर रेफरेंस देन व्हाट यू कैन डू इज यू हैव टू व्यू अटेम्प्ट ऑल डेली क्विजेस एंड टू गेट द रेगुलर अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन जैसे आप ये ऐप इंस्टॉल करेंगे वी हैव द एएशाज लर्निंग ऐप तो ये ऐप के अंदर यू विल गेट अ नोटिफिकेशन एवरी डे फॉर द डेली क्विज सो यू डोंट हैव टू लाइक गो इन एंड लॉग इन ऑल द टाइम यू लॉग इन जस्ट वंस यू गेट द नोटिफिकेशन एवरी डे यू कैन अटेंड द क्वेश्चन फ्रॉम द ऐप ओके सो इसमें रीड मोर जब हम देखते हैं इन दिस पेज यू गेट द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द ऐप यहाँ पे जो हियर लिखा है दैट इज द लिंक फॉर द ऐप ओके व्हेन यू प्रेस ऑन दैट लिंक यू गेट द लिंक फॉर द ऐप टू डाउनलोड दैट फ्रॉम प्ले स्टोर विद दैट लिंक यू कैन डाउनलोड द ऐप इन योर फोन आपके फोन में आप डाउनलोड कर सकते हैं आपको उसके बाद यू गो इनटू दैट ऐप यू स्टार्ट दैट ऐप यू गेट द ऑप्शन एज कॉन्टैक्ट Where you submit all your details and this is just one time. एक बार आपको submit करना है and that's it. आपका नाम register हो जाएगा. After you submit your details, you have to select your course. So under scholarship exam, you can choose your category. आपको kids लेना है, junior लेना है, intermediate लेना है या senior. जो भी है आप choose कर सकते हैं आपके standard के हिसाब से. Then you will get a login ID and password. टू योर नंबर जो नंबर आपने प्रोवाइड किया था जिसमें आपको ओटीपी आया था ओके इन दैट नंबर थ्रू व्हाट्सएप यू विल गेट द लॉग इन आई डी एंड पासवर्ड दैट विल बी पर्सनली सेंड टू यू दैट्स योर लॉग इन आई डी ओके सो यू कैन यूज दैट लॉग इन आई डी टू लॉग इन इन टू योर ऐप ओके एंड योर नेम विल बी रजिस्टर्ड विद दैट आई डी द पासवर्ड विल बी सिक्योर्ड फॉर यू ओके उसमें लॉग इन करने के बाद जब आप टेस्ट की कैटेगरी में जाएंगे तो आपको उसमें रोज उसका नोटिफिकेशन आएगा टेस्ट का सो यू विल गेट अ नोटिफिकेशन एवरी डे अबाउट द टेस्ट दैट यू हैव टू अटेंड इट विल बी लाइक जस्ट 15 मिनट्स राइट यू कैन स्पेयर 15 मिनट्स अ डे करेक्ट सो यू हैव टू अटेंड द टेस्ट एंड आफ्टर यू अटेंड द टेस्ट एज आई टोल्ड यू आपको तुरंत रिजल्ट मिल जाएगा ओके टेस्ट तो एक ही बार यू कैन अटेंड इट बट यू कैन लाइक एनी टाइम यू कैन रिव्यू योर होल टेस्ट अटेम्प्टेड टेस्ट आप कितने भी बार चाहे रिव्यू कर सकते हैं उसमें यू विल सी ऑल योर राइट आंसर्स एंड रॉन्ग आंसर्स राइट सो यू कैन वर्क ऑन योर रॉन्ग आंसर्स एंड प्रैक्टिस बेटर ओके दिस वॉज अ न्यू अटेम्प्ट फ्रॉम माई साइड दैट वी हैव स्टार्टेड जस्ट नाउ सो इट इज फॉर नाउ इट इज लाइक फ्री फॉर ऑल यूजर्स ओके सो प्लीज टेक गुड एडवांटेज ऑफ दैट आप इसको एक बार ट्राई कीजिए आप जैसे टेस्ट अटेंड करेंगे आपको समझ आएगा कंटेंट के बारे में यू विल डेवलप अ गुड बेस अबाउट दीज फोर सब्जेक्ट्स मैथ्स लॉजिकल रीजनिंग इंग्लिश ग्रामर एंड जीके बिकॉज दे आर द बेसिक फाउंडेशंस ऑफ ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स एंड ऑल्सो करियर वाइज भी अगर आप देखें तो ये बेस जो है हमेशा स्ट्रांग रहना चाहिए सो द मोर यू अटेम्प्ट दीज डेली क्विजेस द मोर यू विल हैव प्रैक्टिस ऑन दीज बेसिक सब्जेक्ट्स एंड That will be used in your career, in your academic studies and for other scholarship exams and all other competitive exams. आपका basic strong रहेगा तो पढ़ाई के हर कदम में वो आपके लिए helpful रहेगा. So I would like to recommend you all to try them once. एक बार try कीजिए, you'll surely find it interesting. Take a good advantage of this section and make your basics strong. Thank you very much for watching this video.